वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मलिक पेप्स ब्लॉग। यार आज मैंने अपने जो छोटे चूजे लिए हुए थे उनके लिए मैंने एक मिनी जू बनाया है, एक मिनी होम बनाया है। तो ये देखें यार कितना प्यारा लग रहा है। आपने दिखाई यार मैंने कितनी प्यारी इसकी सेटिंग की है। यार मेरे पास इनकी छत नहीं मिल रही थी इसीलिए मैंने इनके लिए लेकर आया हूँ लकड़ियाँ। ये देखें यार दिखाएं आगे आके ये लकड़ियाँ यहाँ पे मौजूद है, ये मैंने लगाई है। और उसके बाद जो दरवाज़ा था यार, ये मुझे दरवाज़ा नहीं मिल रहा लेकिन उसके लिए मैंने दरवाज़ा ये लगा दिया है। ये देखिए अब ये बहुत ही प्यारा हो गया। ये मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। ये देखिए जब मुर्गे आएंगे तो हम इसके अंदर इनको डाल देंगे और बहुत ही प्यारा सीन लग रहा है यार। अब्दुल बताओ कैसा लग रहा है बहुत आपको? प्यारा लग रहा है। बहुत प्यारा लग रहा है यार। ये मुझे तो मिनी जू बहुत ही अच्छा लगा। अगर आपको ये अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब, और फिर हम सारे चूजे इसके अंदर डालेंगे और देखेंगे कि सारे चूजे हमारे कैसे लग रहे हैं। तो वीडियो को लाइक करना मत छोड़िए।